ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ନ୍ୟୁମେରିକାଲ ଗୁଡା ଦେଖିବା ହେନ୍ରି ଲର ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହଉଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ୱାନ୍ କାଲକୁଲେଟ କେ ଏକ୍ସ ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ କେ ଏକ୍ସ ଫର୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ପାଇଁ ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଆଟ୍ ଏନ୍ ଟି ପି ଫର୍ ଇଟ୍ସ 0.195 ମୋଲାଲ ଆକ୍ୟୁଅସ୍ ସଲ୍ୟୁସନ ଆକ୍ୟୁଅସ୍ ସଲ୍ୟୁସନ ୟା ପାଇଁ ଆମେ ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ବାହାର କରିବା ଏଇଟା ଏନ୍ସିଇଆରଟି ର ଇନ୍ଟେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଏଇଟା ପିଲାମାନେ ଭେରି ସିମ୍ପଲ ତମେ ସଲ୍ଭ କରିବ ଆମେ ଜାଣିଛେ ପାର୍ସିଆଲ ପ୍ରେସର ଅଫ୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କେ ଏଚ୍ ଇନ୍ ଟୁ ମୋଲ୍ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ହେନ୍ରି ଲଟା ଦାଟ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ପାର୍ସିଆଲ ପ୍ରେସର ଅଫ୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କେ ଏଚ୍ ଇନ୍ ଟୁ ମୋଲ୍ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଟାକୁ ଆମେ କୋଉଥିରେ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ କରିବ ମୋଲାଲ ଇଥିରେ କାହିଁକି ଆମର ମୋଲାଲ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ ଗିଭେନ୍ ଅଛି ତ ଦାଟ ଇଜ୍ ଏମ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଏମ୍ ପ୍ଲସ୍ 55.5 ତ ଏଇଠି ଆମେ କଣ ଲେଖିପାରିବେ ପାର୍ସିଆଲ ପ୍ରେସର ଅଫ୍ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଟା କେତେ ଏଟିଏମ୍ ଏନ୍ଟିପିରେ ପ୍ୟାକ୍ ହେଇଛି ମାନେ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ କେତେ ପ୍ରେସର ପକାଉଥିବ ୱାଟର ଉପରେ ନା ୱାନ୍ ଏଟିଏମ୍ ଏଇ ହେନ୍ରି ଲରେ ଗ୍ୟାସ୍ ଟା ହଉଛି ଆମର ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଆଉ ସଲ୍ଭେଣ୍ଟ ଟା ହଉଛି ୱାଟର ଆଉ ଏନ୍ଟିପିରେ ପ୍ୟାକ୍ ହେଇଛି ମାନେ ଏଚ୍ ଟୁ ଏସ୍ ଟା ୱାଟର ସର୍ଫେସ୍ କୁ ୱାନ୍ ଏଟିଏମ୍ ପ୍ରେସର ଦଉଥିବ ଆଉ ଏଇଟା କେ ଏଚ୍ ଆଉ ଯେହେତୁ ମୋଲାଲିଟି ଟା ପିଲା ମାନେ ଭେରି ସ୍ମଲ୍ କମ୍ପେୟାର୍ ଟୁ ଦିସ୍ ତୁ ଏଇଟାକୁ ଲେଖିପାରିବୁ ଏମ୍ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ 0.195 ବି ଲେଖିପାରିବୁ ସରି ଏମ୍ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ 55.5 ଲେଖିପାରିବୁ ଅର୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ୱାନ୍ ଏଟିଏମ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କେ ଏଚ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଏମ୍ ଜାଗାରେ 0.195 ମୋଲାର ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ 55.5 ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ଏଇଠୁ କେ ଏଚ୍ ବାହାରିଛ ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଖାଲି କନ୍ସେପ୍ଟ ଜାଣିବା ଦରକାର ଯେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ମୋଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ୍ ସଲ୍ୟୁଟ ଆଉ ମୋଲାଲିଟି ର ରିଲେସନ ଏଇଟା ପଢିଛେ କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ ଇଣ୍ଟର ରିଲେସନ ରେ ପଢା ହେଇଛି ମୋଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ୍ ସଲ୍ୟୁଟ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଏମ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଏମ୍ ପ୍ଲସ୍ 55.5 ଫର୍ ଆକ୍ୟୁଅସ୍ ସଲ୍ୟୁସନ ଯାହାର ଡାଉଟ ପଚାରିବେ ମତେ ନହେଲେ ଏଇଟା ବି ଇଜିଲି ଆମେ ପ୍ରୁଭ କରିପାରିବା କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାହିଁ ମୁଁ ଇଣ୍ଟର ରିଲେସନ ନହେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିଦେବି ତ ମୋଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ୍ ସଲ୍ୟୁଟ ଗୋଟେ ଆକ୍ୟୁଅସ୍ ସଲ୍ୟୁସନ ପାଇଁ ମୋଲାଲିଟି ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ ମୋଲାଲିଟି ପ୍ଲସ୍ 55.5 ଏଇଟା ସବୁବେଳେ କରେକ୍ଟ ଦେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସେ କହିଛି ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଫର୍ CO2 ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଫର୍ CO2 ଇନ୍ ୱାଟର ଇଜ୍ 1.67 ଇଣ୍ଟୁ 10^5 ପାସ୍କେଲ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ୍ ଦ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଅଫ୍ CO2 ଇନ୍ 1 ଲିଟର ଅଫ୍ ସୋଡା ୱାଟର ୱାଟର ହୁଏନ୍ ପ୍ୟାକ୍ ଅଣ୍ଡର 2.5 ଏଟିଏମ୍ CO2 ପ୍ରେସର ସୋ ଏଇଟା ବି ସିମ୍ପଲ ଏଇଟା ବି ଆମର ସେ ଏନ୍ସିଆରଟି ଇନ୍ଟେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଏନ୍ସିଆରଟି ବୁକ୍ ର ଏଇଟା ବି ଇନ୍ଟେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଟା ଆଉ ଏଇଟା ବି ଆମର ସିବିଏସ୍ଇ ବୋର୍ଡ ରେ ବି ରିପିଟ ହେଇଛି ଥରେ ତ ଏଇଠି ବି ଭେରି ସିମ୍ପଲ ସଲ୍ୟୁସନ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଦେଖିବା ପାର୍ସିଆଲ ପ୍ରେସର ଅଫ୍ CO2 ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ହେନ୍ରି କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଅଫ୍ CO2 ଇଣ୍ଟୁ ମୋଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ ଅଫ୍ CO2 ଏଇଠୁ ସବୁବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବୁଝନ୍ତି ଏଇଠୁ ସବୁବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ତ
तेणु पार्सियल प्रेसर अफ सीओ टू टाइम एटीएम पैक होती टू एटीएम तेणु टू इज इक्वल टू ना भैल्यू कोट कर पार्सियल प्रेसर अफ सीओ टू इक्वल टू के एच इन टू मोल्स अफ सीओ टू डिवाइड बाय मोल्स अफ सीओ टू प्लस मोल्स अफ व्वाटर सो यही केस रे पार्सियल प्रेसर अफ सीओ टू इक्वल टू आम लिखा पार्सियल प्रेसर अफ सीओ टू इक्वल टू के एच इन टू एन सीओ टू डिवाइड बाय एन सीओ टू प्लस एन व्वाटर आटा को एन व्वाटर खाली रख कहीं कहल ये नेग्लेक्ट भारी छोट जेहेतु एन सीओ टू इज भेरी स्मलर कंपेयर टू एन व्वाटर नेग्लेक्ट हो गला तो दैट इम्प्लाइज आम ये कौन बाहर करके मोल्स ऑफ सीओ टू इज इक्वल टू दैट इज पार्शियल प्रेसर ऑफ सीओ टू इंटू पार्शियल प्रेसर ऑफ सीओ टू इंटू मोल्स ऑफ वाटर डिवाइडेड बाय के पार्शियल प्रेसर ऑफ सीओ टू दे 2.5 वन लिटर सोडा वाटर अच्छे केते मोल्स हम ना 1000 डिवाइड बाय 18 होल डिवाइडेड बाय के एच टा अच्छे पास्केल रे एटा को एटीएम रे पका 1.67 इंटू 10^5 डिवाइड बाय 10^5 एति गले एटा हम कौन करे कोथरे कन्वर्ट हो गला एटीएम रे एटा कोथरे कन्वर्ट हो पास्केल रे अच्छे एटीएम हेले एटा तोर मोल्स ऑफ सीओ2 बाहर गला आ मोल्स ऑफ सीओ2 पर जे तते पचार छी मास ऑफ सीओ2 ताहले ना मोल्स इनटू अब सॉरी मॉलिक्यूलर वेट आउ एन सीओ टू इनटू पर्टिकुलर मॉलिक्यूलर वेट कह रहा सीओ टू रो तो मास भी बाहर कर पारे वो मोल्स भी बाहर कर पारे वो किसी इशु ना ए एक्सप्रेशन तो तुम नहीं जी हो कौन ए डा मल्टीप्लाई हो ए डा मल्टीप्लाई डिवाइड हो कौन ये है हमारा सेकेंड क्वेश्चन जदि कह रहे किसी डाउट अच्छे मत पचार बाय फोन किसी प्रॉब्लम नहीं तापर नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन दूची क्वेश्चन नंबर थ्री क्वेश्चन नंबर थ्री एटा पिला माने आ गोटे स्टाइल रे आमे जीवा से कहि जी द पार्शियल प्रेशर ऑफ इथेन ओवर इट्स सैचुरेटेड सॉल्यूशन containing 10^-2 gram of ethane is 1 bar because we calculate the partial pressure of ethane when that solution contains 10^-3 gram of C2H6 ethane C2H6 एटा भी आगे स्टाइल एटा भी बोर्ड पड़ी बाकी डाटा गुडा कैलकुलेशन इजी मतलब मॉडिफाई कर किसी प्रॉब्लम नहीं से कहते पार्शियल प्रेशर ऑफ इथेन ओवर इट्स सैचुरेटेड सॉल्यूशन कंटेनिंग 10^-2 ग्राम जो रखुच्छी कौन इथेन तो प्रेसर आसान बार सेम सॉल्यूशन जदि 10^-3 ग्राम इथेन रखी था प्रेसर के तो ये भी सॉल्यूशन इजिली जानचे the partial pressure of a gas is directly proportional to its mass or that implies
P1 divided by P2 is equals to M1 divided by M2. तो P1 टा जेते बड़े 10 दो पार minus 2 सेते बड़े divided by P2 आमको पचारी ची M1 टा केते सेते बड़े M1 टा केते ला 10 दो पार सॉरी P1 टा जेते बड़े 1 बार सेते बड़े M1 टा होती 10 दो पार minus 2 और P2 पे केते होती रे 10 दो पार minus 3 तो ये तो बाहर जीवो की P2 एठे P2 रा numerical value बाहर को किसी problem ना ही खाली question टा को भले में आर करिया रहा होती যেতবে আমরা পার্সিয়াল প্রেসার বা পার্সিয়াল প্রেসার অফ ইথেন ওভার ইট স্যাচুরেটেড সলিউশন কন্টেইনিং 80 গ্রাম অফ ইথেন ইজ 80 বার সে কইছি সেম সলিউশন কার সেই ইথেন র যদি তার ভিতর আমি 10 টু পাওয়ার মাইনাস 3 গ্রাম রাখিবা তাহলে প্রেসার কত হবে এটা হল সেকেন্ড কোশ্চেন সরি থার্ড কোশ্চেন তাহলে কোশ্চেন নাম্বার 4 কোশ্চেন নাম্বার 4 দেখো क्वेश्चन नंबर 4 हो जी कौन ना नेक्स्ट टाइम जो देखिबा क्वेश्चन नंबर 4 मतलब कहुच त बारे बा फोन माने कहुच त मुझे फोन रे पचारिबो किंतु जे ठीक ठाक देखिबो वीडियो बडा बारंबार प्ले बैक बा रिप्ले कर कि ना किछि प्रॉब्लम नै आराम रे इठो बुझ पाइबो बुझि पाछो त नेक्स्ट क्वेश्चन टा में देखिबा नेक्स्ट क्वेश्चन जोटा कि हमर सेम देई जी एटा सीबीएसई बोर्ड रो क्वेश्चन टा देखो जी What concentration of nitrogen should be present in a glass of water? At room temperature assume a temperature of 25 degree Celsius a total प्रेशर ऑफ 1 एटीएम एंड मोल फ्रैक्शन ऑफ नाइट्रोजन इन एयर इज 0.78 गिवन K is for nitrogen is equals to 8.42 into 10 to the power minus 7 molarity mmHg. It is interesting. Sir, को सब कोई भी यार यूनिट टा कौन है? ATM ले. किंतु इधर कौन है यूनिट टा दिलानी कौन है? MMHG रे एटा वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन एटा वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन तो हेनरी लॉ रो पिल माने आउ दीटा फॉर्म अछि जोडा हम पढौ ने आमे जेतराले दीटा फॉर्म पढौ छे हैला फॉर्म्स ऑफ हेनरी लॉ हमें पढ़ो रे प्रथम फॉर्म टा हो गेला कोन सॉल्युबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर ऑफ गैस और कोई लिख परबू सॉल्युबिलिटी इज इक्वल टू सम हेनरी कांस्टेंट के एच इनटू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस एला के एच गैस अगेन सॉल्युबिलिटी परे मास is directly proportional to mass of gas soluble is directly proportional to also partial pressure of gas so it is mass ta hoji kon re kh double dash into partial pressure of gas eta agote
form. आउ गोटे फर्म कंसेंट्रेशन ऑफ ए गैस इन सॉल्यूशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस और C इज इक्वल टू के एच इन टू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस और इटा आउ गोटे हेनरी कांस्टेंट तो टिके नोटिस कर दो आउ लास्ट रे में हमें पढ़ी देले एटा सॉल्युबिलिटी एटा मास टर्म एटा कंसेंट्रेशन टर्म पे कर्नाटक जो कंबाइन एंट्रेंस एग्जाम से क्वेश्चन थिला तो कौन हम एठी जो केएच टा आसीबो जो केएच टा एटा हम कौन कंसेंट्रेशन एटा मोलारिटी टा कंसेंट्रेशन डिवाइडेड बाय पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस तेणु एठी हमर कौन आसीबो कि एटा एठी जो यूनिट टा आसीबो एटा मोलारिटी MMHG इनवर्स और मोलारिटी ATM इनवर्स एटा प्रथम कथा जानिया दरकार कंसेंट्रेशन जदि गोटे गैस रा डायरेक्ट पचारि सेटा खेल एतिक रे होबो कंसेंट्रेशन और ए दुटा तीनटा फॉर्म भी आहुरी अच्छी हेन लेलो हमर कॉमन फॉर्म को लेके हम चलछे कॉमन फॉर्म जोटा हम सेटा लेके चलछे तो ए पॉइंट भलसे नोट करो गोटे हेनरी कांस्टेंट रा यूनिट ए वाला दे जी ता माने फार्मूलाटा एटा अप्लाई हो सबुबले हेनरी कांस्टेंट एटीएम रे एक्सप्रेस करंती नाही सेटा क्वेश्चन ऊपर डिपेंड करछ क्वेश्चन ऊपर सेटा डिपेंड करछ कंप्लीटली तो एबे हमें देखिबा एतो क्वेश्चन तो समस्त लेखि सारलानी किछि प्रॉब्लम नाही तो वर्तमान टिके देखो ए केस रे से पचार छी कोन पार्ट कंसंट्रेशन गोटे ग्लास ऑफ वाटर भीतर केते कंसेंट्रेशन रो कोन अछि नाइट्रोजन अछि तो एटा बिले माने यार फैक्ट तो या पर यार सॉल्यूशन पूरा वेरी सिंपल कंसेंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन इज इक्वल्स टू हेनरी कांस्टेंट इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन इज इक्वल्स टू हेनरी कांस्टेंट केएच इनटू पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 ए फार्मूला लागिला कंसेंट्रेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस माने एठे कंटेनर अछि एठे के अछि एन2 अछि तो एन2 रो एठे जो कंसेंट्रेशन दा एठे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 एटा तो घटना कंसेंट्रेशन दा ए जगह रे ए सॉल्यूशन रे एन2 रो बा ग्लास ऑफ वाटर रे कंसेंट्रेशन दा केते रहइबो सेटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 तेरो कंसेंट्रेशन ऑफ एन2 इक्वल्स टू केएच इनटू पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 सो इन दिस केस केएच का होची 8.42 इनटू 10 टू द पावर -7 इनटू पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 डा होची हमर कोन रे टोटल प्रेशर इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ एन2 इन कोन बा टोटल प्रेशर इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ एन2 टोटल प्रेशर इनटू मोल फ्रैक्शन का रो एन2 रो रे डाल्टन लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर रो पड़ी छे के गोटे टोटल प्रेशर टा हमर केता अछि 180 एम द 8.42 इनटू 10 टू द पावर -7 इनटू टोटल प्रेशर होती 180 एम इनटू मोल फ्रैक्शन एन2 रो केते छि एयर रे 0.78 इनटू एडे 760 मल्टीप्लाई करते काहे ना एटा त एटीएम रे आसी 760 मल्टीप्लाई करले कोन हो एमएमएचजी रे कन्वर्ट हो काहे कर ए वैल्यू टा एमएमएचजी रे दे छि अरे ए जोटा हम पचारली पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 मन कर हमर एठे एटमॉस्फेयर अछि से कहू छि एटमॉस्फेरिक प्रेशर टा केते 180 एम आउ एठी ए एटमॉस्फेयर रे 0.78 रो छ हमर कोन एडा होची मोल फ्रैक्शन ऑफ एन2 तो ततरे जे पचारिबो पार्शियल प्रेशर ऑफ एन2 एठे केते आसीबो ना पी टोटल इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ एन2 हो कोन कदरा बुझछन ने फिर जो एटमॉस्फेयर रे ग्लास टा अछि ग्लास रो वाटर टा जो एटमॉस्फेयर रे अछि एही एटमॉस्फेरिक एयर रे एटा कोन टा के एयर एटमॉस्फेरिक एयर रे हमर टोटल प्रेशर 180 एम और ये जो गैस फेज रे नाइट्रोजन रो मोल फ्रैक्शन टा 0.78 तो से कहू जी इया भीतर केते नाइट्रोजन सॉल्युबल होउची
एटा होती ग्लास ऑफ वाटर, ग्लास ऑफ वाटर एटा तो आगो ये जो पार्शियल प्रेशर टंग बाहर करबे ये नाइट्रोजन ई ग्लास उपर केते प्रेशर पचर पकेबो ना तार निजर मोल फ्रैक्शन केते निजर एटे मोल फ्रैक्शन दा केते निजर एटे तार मोल फ्रैक्शन केते और एटमॉस्फेरिक प्रेशर दा केते होस तेनो ए वाला बाहर करबो एटा आ गुटे क्वेश्चन थेले एटा क्वेश्चन नंबर 4 आ मु भाबु छी बेसी किछ डिफिकल्ट क्वेश्चन रहिबो नै एडे केते बेले कोन यूनिट अछि देखि पकेबो आ कोन एडे जेतु हेनरी कांस्टेंट केएच रो यूनिट ता ए भले अछि तो हेनरी कोन हेनरी लॉ एई फार्मूला पडियो एई फार्मूला एठे भी जेतु बाहर करबो हेनरी कांस्टेंट रो यूनिट ता कोथरे बाहरियो ग्राम रे बाहरियो एटीएम पर ग्राम एटीएम पर ग्राम बाहरियो सॉरी ग्राम पर एटीएम बाहरियो एई केस रे जदि हेनरी लॉ रो यूनिट ता हेनरी कांस्टेंट रो यूनिट ता बाहर करबो के डबल डैश ता केते होबो एठे ना दैट इज के डबल डैश ता होथि कोन मास डिवाइड बाय पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस तो एटा हमर कोन होबो एटीएम ग्राम इनवर्स सॉरी एटीएम इनवर्स ग्राम तो गोटे क्वेश्चन रे जदि एटीएम ग्राम इनवर्स रे हेनरी कांस्टेंट रही दो ताले फॉर एई लॉ ए फॉर्म दासु आउर कहो जी सुनो जदि क्वेश्चन रे हेनरी कांस्टेंट रो यूनिट ता को पर अछि एटीएम पर ग्राम रे ता माने एटा को टर्म रे पड़िबो मास इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस बुझी पार नाही आ जदि हेनरी कांस्टेंट रो यूनिट ता को टर्म रे अछि मोलारिटी टर्म रे अछि ता माने कंसंट्रेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस एडा होती क्वालिटी बा स्टैंडर्ड वाला न्यूमेरिकल्स नेक्स्ट क्वेश्चन जेई मेन 2019 रो जेई मेन 2009 से कहि जी हेनरी कांस्टेंट फॉर गैसेस डब्ल्यू एक्स वाई एंड जेड हेनरी कांस्टेंट फॉर गैसेस डब्ल्यू एक्स वाई एंड जेड एडा दे छी 0.5 हेनरी कांस्टेंट फॉर गैसेस डब्ल्यू एक्स वाई जेड आर 0.5 टू 35 40 respectively है ना तो ये कहती प्लॉट ए ग्राफ बिटवीन के पार्शियल मान कौन पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस एंड मोल फ्रैक्शन ऑफ एच टू ओ कथा कह मैंने से क्वेश्चन टाक अलग वे पचार बट मु डायरेक्ट आमर जेंती थ्योरेटिकली हे परबो से तो एमसीक्यू ऑप्शन फॉर ऑप्शन देख सेट कर जी बट जदि ए क्वेश्चन टाक हमर बोर्ड रे कबे रिपीट करला केमेति कोन रिपीट कर परो सेति बे मु ताको चेंज कर दे छी क्वेश्चन टा हेनरी कांस्टेंट गैस डब्ल्यू एक्स वाई जेड पाई एतिकी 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 एंड 40 रेस्पेक्टिवली हैला से कहि जी प्लॉट ए ग्राफ बिटवीन पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस एंड मोल फ्रैक्शन ऑफ H2 तनो या पूर्व वीडियो टा जे देखि दिबो से कर परबो किछु असुविधा नाही पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस इज डायरेक्टली इक्वल्स टू कोन KH * X गैस बुझी पार नहीं एनटीपी एटीएम रेस्पेक्टिवली हां एनटीपी एटीएम रेस्पेक्टिवली मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस दैट इंप्लाइज पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस इज इक्वल्स टू केएच *
वन माइनस मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर एडी सॉल्वेंट के वाटर दैट इंप्लाइज पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस इज इक्वल्स टू के एच माइनस के एच इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ एच टू ओ तो यहाँ हमें कंपेयर कर दो वाई इक्वल्स टू सी प्लस एम एक्स तेणु ग्राफ गुड़ा सब चलो एपटे अच्छे किए पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस एपटे किए अच्छे मोल फ्रैक्शन ऑफ एच टू ओ सब स्टैंडर्ड क्वेश्चन तो ये केस रे कौन हम जब प्लॉट करिया केतटा गैस हमर अच्छे प्रथम डब्ल्यू सब छोट के चलो किए अच्छे एटा हूँ क्या डब्ल्यू पाई किए अच्छे एक्स एक्स आगे चलो एक्स देन किए वाई वाई थर्टी फाइव बहुत ऊपर चलो वाई आई जेड एटा को गैस डब्ल्यू गैस जीरो पॉइंट फाइव रु स्टार्ट होटा टू रु स्टार्ट वाई इंटरसेप्ट आईटा कौट स्टार्ट हो थर्टी फाइव रु आईटा कौट स्टार्ट हो फर्टी रु आई जो एक्सीस कौन ये ग्राफ पाई स्लोप किए माइनस के एच स्लोप कौन नेगेटिव ऑफ कौन हेनरी कांस्टेंट वाई इंटरसेप्ट सी टा हमर कौन सी टा हमर कौन अगेन हेनरी कांस्टेंट तो से भाई ग्राफ टा प्लॉट करियो और कौन इतने किसी प्रॉब्लम ना ये था नेक्स्ट क्वेश्चन ये था जेई मेन रो तब रे आगे का क्वेश्चन देखिबा नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन से कहो जी Which of the following gas? Sorry, which of the following graph represents Henry law? ऑप्शन लिखी दो जेटा एन अवस्थी क्वेश्चन एन अवस्थी गोटे रेपुटेड फिजिकल केमिस्ट्री बुक एपटे अच्छे लॉग पी लॉग एम लॉग एम लॉग पी लॉग एम लॉग पी और एपट अच्छी कौन लॉग पी और लॉग एम गोटे जगह पा ग्राफ एम चली आज ग्राफ एम भी मोर दैन वन करेक्ट भी नहीं पारे मोर दैन वन करेक्ट ऑप्शन आउ गोटे जगह ग्राफ एम चली आउ गोटे जगह ग्राफ एम एका क्वेश्चन टा ये आम कौन एम करद तेरु किसी ना ऑप्शन बी ऑप्शन सी ऑप्शन डी तो हेनरी लॉ अप्लाई कर हेनरी लॉ जो अप्लाई करे हुआ पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल सॉरी मास ऑफ गैस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लॉग एम माने मास इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पार्शियल प्रेशर दैट इंप्लाइज मास इक्वल्स टू के एच इनटू बाय हेनरी कांस्टेंट के एच इनटू पार्शियल प्रेशर और लॉग एम इज इक्वल्स टू लॉग कौन के एच प्लस लॉग पी और दैट इंप्लाइज एटे हमें कौन लिख पारिया और एटा को किस लिख पारिबो एटा को हमें जदि कंपेयर करिबा y इक्वल्स टू c प्लस mx
वाई एक्सिस रे लॉग एम हेले पॉजिटिवली चलिबो को ग्राफ टा करेक्ट हो एटा वाई एक्सिस रे लॉग एम एक्स एक्सिस रे लॉग पी वाई इंटरसेप्ट होची लॉग के एक्स और एटा तो लिख परबो दैट इंप्लाइज लॉग पी टा को वाई एक्सिस ने ले एटा लॉग एम माइनस लॉग के एक्स तो आपको यदि वाई इक्वल्स टू mx plus c संगरे कंपेयर करे एटा कांस्टेंट तो बेटा c तो को ग्राफ आसीओ करे एटा नेगेटिव स्लोप रे चलेबो तो नेगेटिव स्लोप माने यदि y एक्सिस रे log p रहउची x एक्सिस रे log m अछि ए ऑप्शन भी करेक्ट आसी तो रही दिटा रिलेटेड बड ग्राफिकल क्वेश्चन एति के हमर अछि हेनरी लॉ आ भी जो क्वेश्चन छ जहां भी पढ़ेली ता भीतर सब ही से भूले वाली की पचारिबो बेसी किछ ना यदि भी कह रहा हूँ कि डाउट्स तो पचारी वो जो दिया लगा कि क्वेश्चन तो वो है ना हमारे जो अच्छी भी जो वीडियो भी दो जीता तो अलग भी तो मैंने क्वेश्चन लिखी ही पढ़े पहले वो कमेंट्स से किसी प्रॉब्लम नहीं हमें कोई दवा जो नेक्स्ट आओ कुछ रिकॉर्डिंग कर इसे तो लग कोई दे दैट्स ऑल यदि कि हमें रखियो एंट्री के लिए उमेश केवल करो एंट्रेंस पे बोर्ड पे सब कवर है जो ठीक है हम इसकी इच्छा आवश्यकता नहीं किंतु फिर भी भलो भलो कॉम्पिटेटिव बुक दि चारा देखी दबा बेटर आउ कॉम्पिटेटिव बुक देखी तमे जदि या बाहर को कोन किछि डिफरेंट क्वेश्चन जाउ जे मते पचार मु त आपरे बुझाई देबी जे बाहर को जाउ ने हमे ई जेति के क्वेश्चन को जे या भीतर ही अछि हैला आउ रिगार्डिंग जो वीडियो हमे करते एटा कोनसी प्रकार अलग इंटेंशन को नै मुह कि कहा पई किछि प्रॉब्लम इशू करिया पई नो नॉर्मली जेति कि मु हेल्प करि परबी तमे मन को सेति पई वीडियो केतना करू छी अप टू लॉकडाउन लॉकडाउन अच्छी स्कूल कोचिंग स्कूल फेज रे कंटिन्यू करनी से पारे तो कितना वीडियो करमने किसी प्रोब्लेम अच्छे कमेंट्स तेज लिखिक दबो मे भी ट्राए कर सल्व करने नेक्स्ट मानते भी नेसेसरी नुह किसी कमेंट्स दि कि कौन करेसेसरी नुह जदि दरकार तुमने क्वेश्चन बुझा पड़ा आउ किसी तुम पाखे हेनरी लॉ एक्स्ट्रा कलेक्शन अच्छी दि मु बुझेदेवी आम बर्तमान सुधा जी क्वेश्चन कले से वीडियो जी एनालिसिस दैट इज फाइनल आउ या पर को हेनरी लॉ रो किस क्वेश्चन आसी होनी तमर जेई मेन आउ नीट लेवल हैला सम एक्सटेंड अप टू 80% जेई एडवांस आउ या बाहर किस क्वेश्चन ना